Hello everyone, I will be teaching you today chapter number 13, that is Mahatma Gandhi and the Nationalist Movement. In this chapter, we are going to study about Mahatma Gandhi and his return to India in 1915. We will be covering his years from 1915 till 1948. As we all know, Gandhiji is known as the father of Indian nation. So we will study about how he became a nationalist leader for the Indians while supporting the Indian Nationalist Movement. Gandhiji returned to India in 1915 after 2 decades, that is 20 years. तो गांधीजी साउथ अफ्रीका गए थे 1893 में और वो वापस आए इंडिया 1915 में. He went there as a lawyer and in time became a leader of the Indian community in that territory. As we all know that Gandhiji supported Satyagraha and non-violent protest, so he started his distinctive techniques in South Africa itself. The India that he left in 1893 was different from the one he came back to in 1915. Although still a colony of the British, it was far more active in a political sense. अब क्या हो रहा था? इंडिया जो था 1915 में वो बहुत पॉलिटिकली एक्टिव हो चुका था क्योंकि लोगों के अंदर अवेयरनेस आ चुकी थी कि ब्रिटिशर्स उनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं और वो उनके लिए अच्छे नहीं हैं. दैट इज़ वाई इंडिया में चेंजेस आ गए थे. फर्स्टली इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी उसकी ब्रांचेस जो थी वो मेजर सिटीज़ और टाउन्स में फैल चुकी थी. स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट हो चुका था इन 1905-107 आफ्टर द बंगाल पार्टीशन. ड्यूरिंग द मूवमेंट टावरिंग लीडर्स इमर्ज हुए जैसे कि बाल गंगाधर तिलक ऑफ महाराष्ट्र, बिपिन चंद्र पाल ऑफ बंगाल एंड लाला लाजपत राय ऑफ पंजाब. दे आर पॉपुलरली नोन एज द लाल बाल एंड पाल ट्राइब. अनदर ग्रुप ऑफ लीडर्स वर द मॉडरेट्स जो कि ग्रेजुअल और प्रोसुएसिव अप्रोच रखते थे. सिंपल मेथड्स में बिलीव करते थे फॉर अटेनिंग देयर गोल. इसमें इंक्लूडेड थे गांधी जी के मेंटोर गोपाल कृष्ण गोखले और मोहम्मद अली जिन्ना हु लाइक गांधी जी वॉज अ लॉयर ऑफ गुजराती एक्सट्रैक्शन ट्रेंड इन लंडन. अपने मेंटोर गोखले जी की एडवाइस पर गांधी जी स्पेंड टाइम ट्रैवलिंग अराउंड ब्रिटिश इंडिया. गांधी जी ने पहले ब्रिटिश इंडिया में ट्रैवल किया ये जानने के लिए कि लोगों के कंसर्न्स और नीड्स क्या थे, उनकी परेशानियां क्या क्या थीं और वो क्या चाहते थे गांधी जी से. हिज फर्स्ट मेजर पब्लिक अपीयरेंस वॉज एट द ओपनिंग ऑफ द बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी इन फेब्रुअरी 1916. Among the invitees of this event were the princes and philanthropists whose donations had contributed to the founding of the BHU. Also present were important leaders of the Congress such as Annie Besant. Compared to these dignitaries, Gandhiji was relatively unknown. In famous or important leaders ki comparison mein Gandhiji us time par relatively unknown the. Unko us time pe koi nahi janta tha kyunki unka nationalist career abhi shuru nahi hua tha. He had been invited on account of his work in South Africa rather than his status within India. क्यों invite किया गया था गांधी जी को वहाँ पर? क्योंकि उन्होंने South Africa में campaigns की थी against apartheid. इसलिए उनके work को recognition देने के लिए उनको बुलाया गया था. When his turn came to speak, गांधी जी charged the Indian elite with a lack of concern for the labouring poor. The opening of the BHU, he said, was certainly a most gorgeous show, but he worried about the contrast between the richly bedecked noblemen present and millions of the poor Indians who were absent. तो गांधी जी ने अपनी स्पीच में इंडियन पुअर को रिकॉग्निशन दी और उन्होंने बी एच यू की ओपनिंग को एक गॉर्जियस शो बोला, मगर उन्होंने अपनी कंसर्न दिखाई कि इस नोबल इवेंट में कोई भी पुअर प्रेजेंट नहीं था. पुअर्स वर एबसेंट एंड ओनली एलीट नोबल मैन वर प्रेजेंट इन दिस गॉर्जियस शो. गांधी जी टोल्ड द प्रिविलेज इन्वाइटीज that there is no salvation for India unless you strip yourself of this jewelry and hold it in trust for your countrymen in India. He further continued by saying that our salvation can only come through the farmer. Neither the lawyers nor the doctors nor the rich landlords are going to secure it. उन्होंने अपनी concern show की कि कितना important है Indian poors को भी साथ लेके चलना और उनको भी इस mass movement पे include करना. उन्होंने अपना आइडिया ऑफ नेशनलिज्म प्रेजेंट किया जिसमें उन्होंने रिप्रेजेंटेशन दी इंडियन पीपल को एज अ होल, जिसमें पुअर्स एज वेल एज रिच दोनों ही इंक्लूडेड थे. उन्होंने इंडियन नेशनलिज्म को क्रिटिसाइज़ किया ये बोल के कि इंडियन नेशनलिज्म वॉज एन एलीट फिनोमिना, कि इसमें सिर्फ अभी तक एलीट लोग ही हैं. और उन्होंने ये बताया कि जब तक हम पुअर लोगों को इंक्लूड नहीं करेंगे और उनको रिप्रेजेंटेशन नहीं देंगे तो हम सेल्वेशन या फिर इंडिपेंडेंस अटेन नहीं कर सकते. Let's come to our next topic, the making and unmaking of non-cooperation.
क्रोनोलॉजिकली देखें तो सबसे पहले महात्मा गांधी जी ने 1917 में अपना टाइम स्पेंड किया चंपारण में, जहां पर उन्होंने पीजेंट रिवोल्ट को सपोर्ट किया। फॉलोइंग ईयर 1918 में वो दो मूवमेंट्स में इन्वॉल्व हुए, गुजरात में, पहला अहमदाबाद में जो कि एक लेबर डिस्प्यूट को सपोर्ट किया उन्होंने, जो डिमांड कर रहा था बेटर वर्किंग कंडीशंस फॉर द टेक्सटाइल मिल वर्कर्स। सेकेंडली उन्होंने एक पीजेंट रिवोल्ट को ज्वाइन किया खेड़ा डिस्ट्रिक्ट में, जो कि ब्रिटिशर्स के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे, आस्किंग द स्टेट फॉर द रिमिशन ऑफ टैक्सेस फॉलोइंग द फेलियर ऑफ देयर हार्वेस्ट। पीजेंट्स और लेबर्स दोनों की ही कंडीशंस बहुत ख़राब थी अंडर द ब्रिटिश रूल, उनको एक्सप्लॉइट किया जा रहा था, इसलिए उन्होंने प्रोटेस्ट किया अगेंस्ट द ब्रिटिश रूल और गांधी जी ने उनको सपोर्ट किया। मगर ये जो मूवमेंट्स थे ये सिर्फ लोकलाइज स्ट्रगल्स थे, ना कि मास मूवमेंट्स। ये सिर्फ एक पर्टिकुलर रीजन में लोगों के प्रोटेस्ट थे, इंस्टेड ऑफ अ मास मूवमेंट जो कि पूरे इंडिया में होता। ये छोटे छोटे स्ट्रगल्स के बाद हमारा आता है एक नेशन वाइड मूवमेंट, दैट वाज द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट ऑफ 1919। इस मूवमेंट का बैकग्राउंड समझना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस डिस्कस अबाउट द बैकग्राउंड। 1914 से लेकर 1918 तक वर्ल्ड वॉर वन हुई थी। ड्यूरिंग द ग्रेट वॉर ऑफ 1914 एंड 1918 ब्रिटिश हैड इंस्टीट्यूटेड सेंसरशिप ऑफ द प्रेस एंड परमिटेड डिटेंशन विदाउट ट्रायल। ब्रिटिशर्स ने इस वर्ल्ड वॉर के दौरान दो चीज़ें इंप्लीमेंट करी। सबसे पहला सेंसरशिप लगा दी प्रेस पर, जिसका मतलब है कि प्रेस जो है वो फ्रीली और इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर सकती थी। दूसरा डिटेंशन विदाउट ट्रायल, दैट वॉज राउलेट एक्ट इंट्रोड्यूस कर दिया। डिटेंशन विदाउट ट्रायल का मतलब क्या है? डिटेंशन विदाउट ट्रायल मीन्स कि किसी भी इंसान को अरेस्ट कर लिया जाएगा विदाउट देम गेटिंग अ चांस टू रिप्रेजेंट और डिफेंड देमसेल्व्स इन द कोर्ट, विच इज़ एन अनलॉफुल एक्ट। ये अनलॉफुल है और इलीगल है। क्यों? क्योंकि किसी भी इंसान का कोर्ट में पेश किया जाना बहुत ज़रूरी होता है आफ्टर देयर अरेस्ट, क्योंकि उनको एक फेयर चांस मिलना चाहिए अपने आप को डिफेंड करने का और कोर्ट का डिसीजन होना चाहिए वेदर दे आर गिल्टी और नॉट। लेकिन ब्रिटिशर्स ने अंडर राउलेट एक्ट ये मना कर दिया और डिटेंशन विदाउट ट्रायल लगा दिया, जिससे कि इंडियन मासेस के अंदर बहुत ज़्यादा एंगर और रेज पैदा हुआ, विच लेड टू वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट एंड स्ट्राइक। नॉर्थ और वेस्ट पार्ट ऑफ इंडिया में लाइफ केम टू अ स्टैंड स्टिल एज शॉप्स वर शट डाउन, स्कूल्स वर क्लोज्ड इन रिस्पॉन्स टू द बंद कॉल। ये प्रोटेस्ट सबसे ज़्यादा इंटेंस था पंजाब में, बिकॉज यहाँ के लोगों ने ब्रिटिश की तरफ से वॉर में पार्टिसिपेट किया था और उनको उसके अपने सर्विसेज के बदले में कोई भी रिवॉर्ड नहीं मिला था, इसलिए उनके अंदर और ज़्यादा एंगर था, जिसकी वजह से उन्होंने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया प्रोटेस्ट में। सिचुएशन और ज़्यादा इंटेंस हो गई, रीचिंग टू अ ब्लडी क्लाइमैक्स इन अप्रैल 1919, विच वॉज द जलियांवाला बाग मसाकर दैट अकर्ड इन अमृतसर। अ ब्रिटिश ब्रिगेडियर ऑर्डर्ड हिज ट्रूप्स टू ओपन फायर ऑन नेशनलिस्ट मीटिंग। लोग यहाँ पे इकट्ठा हुए थे जलियांवाला बाग में टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट द ब्रिटिश रूल, ऑल्सो टू सेलिब्रेट अ फेस्टिवल। लेकिन जो ब्रिटिश ब्रिगेडियर था उसने अपनी ट्रूप को बोला कि वो ओपन फायर कर दे लोगों पे, जिससे कि मोर देन 400 पीपल वर किल्ड एंड सेवरल अदर्स वर इंजर्ड, जिसमें कि बच्चे और विमेन भी इंक्लूडेड थी। गांधी जी कॉल फॉर अ कैंपेन ऑफ नॉन कोऑपरेशन विद ब्रिटिश रूल, जिसमें लोगों ने स्कूल्स और कॉलेजेस अटेंड करना बंद कर दिया, टैक्सेस पे करना बंद कर दिया और फॉरेन गुड्स बेचना भी बंद कर दिया था। नेशन वाइड स्ट्राइक कर रहे थे लोग आफ्टर व्हाट हैपेंड इन अमृतसर। लेटर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को मर्ज कर दिया गया खिलाफत मूवमेंट के साथ इन ऑर्डर टू अटेन अ यूनिटी बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स और कलेक्टिवली एंड ला सकें कॉलोनियल रूल के लिए, इसलिए गांधी जी ने एक यूनिफाइड मूवमेंट बनाने की कोशिश की। अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल फिगर्स देयर वर 396 स्ट्राइक्स इन 1921। तो इस मूवमेंट में भी हमें मास पार्टिसिपेशन देखने को मिली। What was actually Khilafat movement? It was a movement started by Muhammad Ali and Shaukat Ali, the Ali brothers, and it was a movement of Indian Muslims. ये दोनों अली ब्रदर्स ने मिलकर कुछ डिमांड्स रखी थी। फर्स्ट डिमांड वॉज दैट टर्किश सुल्तान और खलीफा मस्ट रिटेन कंट्रोल ओवर मुस्लिम्स सेक्रेट प्लेसेज इन ऑटोमन एम्पायर, अरेबिया, सीरिया, इराक, पैलेस्टाइन मस्ट रिमेन अंडर मुस्लिम सॉवरिनिटी, एंड थर्ड वॉज खलीफा मस्ट बी लेफ्ट विद इन टेरिटरी टू डिफेंड इस्लामिक फेथ। कांग्रेस ने ये मूवमेंट को सपोर्ट किया और महात्मा गांधी ने ज्वाइन करवा दिया इस मूवमेंट को नॉन कोऑपरेशन के साथ, एज वी ऑल नो। हमारा लास्ट टॉपिक है कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। सबसे पहले तो ब्रिटिशर्स वर शेकन फॉर द फर्स्ट टाइम सिंस रिवोल्ट ऑफ 1857, बिकॉज इट वॉज फॉर द फर्स्ट टाइम कि इंडियंस ने एक मास मूवमेंट किया था अगेंस्ट द ब्रिटिश रूल। देन इन फेब्रुअरी 1922 अ ग्रुप ऑफ पीजेंट्स अटैक्ड एंड टॉर्च्ड द पुलिस स्टेशन इन चौरी चौरा, उत्तर प्रदेश।
जिसके अंदर सेवरल कॉन्स्टेबल्स डाइड. तो ग्रुप ऑफ एक्टिव वॉयलेंट पीजेंट्स ने आग लगा दी थी पुलिस स्टेशन में चौरी चौरा में, जिसमें कि काफ़ी कॉन्स्टेबल्स मर गए थे. दिस एक्ट ऑफ वॉयलेंस वॉज नॉट एक्सेप्टेड बाई गांधी जी एंड ही कॉल्ड ऑफ द मूवमेंट. क्योंकि गांधी जी अहिंसा प्रीच करते थे, इसलिए उन्होंने इस मूवमेंट को कॉल ऑफ कर दिया बिकॉज ही वॉज अगेंस्ट वॉयलेंस. गांधी जी वॉज अरेस्टेड इन 1922 फॉर 6 years बींग चार्ज विद सेडिशन. सेडिशन का मतलब क्या होता है कि कोई ऐसा इंसान जो प्रोवोक कर रहा हो पीपल को प्रोटेस्ट करने के लिए अगेंस्ट द अथॉरिटी. तो गांधी जी को उस चार्ज के अंदर 6 साल की जेल हुई थी. बट ही इमर्ज्ड एज अ नेशनलिस्ट लीडर आफ्टर दिस मूवमेंट. इस मूवमेंट के बाद उनको एक नेशनलिस्ट लीडर की तरह माना जाता था. दैट इज़ इट फॉर टुडेज़ वीडियो. थैंक यू फॉर वॉचिंग. प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड गो टू पार्ट 2 फॉर फर्दर एक्सप्लेनेशन.